फ्रेंड्स, वेलकम टू माय शो। गाइस, इस वक्त मैं कहाँ हूँ? गोवा में। ये गोवा का एशवम बीच है। दिस बीच इज सो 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 ब्यूटीफुल। यहाँ पर एक रिवर अरेबियन सी से मिल जाती है। आप गोवा की व्यूज एंजॉय कीजिए। मैं इतना रेसिपी बनाने की तैयारी करके रखी हूँ। ओके, फ्रेंड्स, वेज कबाब बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ 3 मीडियम साइज़ के मैश किए हुए पटेटोज़ को पहले मैंने बॉईल किया। उसके बाद 3-4 आवर्स के लिए इसे फ्रिज में रख दिया ताकि पटेटोज़ में जो पानी होता है वो अच्छी तरह से सूख जाए और हमारे कबाब बहुत टेस्टी बने। और सेकंड, मैंने लिया है 4 टेबलस्पून मक्की का आटा, 2 टेबलस्पून बादाम पाउडर, 1 मीडियम साइज़ का कट किया हुआ प्याज, 1 कट की हुई हरी मिर्च, 4 टेबलस्पून कट किया हुआ धनिया, ब्लैक पेपर, काली मिर्च, ऑरिगेनो। टेस्ट के हिसाब से मैं यूज़ करूँगी नमक, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। अगर आप स्पाइसी नहीं खाते हैं तो कम लाल मिर्च डालिएगा। हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून सौंफ पाउडर, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला। आइए अब जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे मैश किए हुए आलू। इसे थोड़ा और अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। अब हम इसमें अनियन ऐड करेंगे, हरी मिर्च, बादाम पाउडर, हरा धनिया, ब्लैक पेपर, ऑरिगेनो, सॉल्ट, लाल मिर्च, गरम मसाला, जीरा पाउडर, सौंफ पाउडर। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें एक एक चम्मच करके मक्की का आटा ऐड करेंगे। इसमें हमने 3 चम्मच मक्की का आटा डाला है, 1 चम्मच मक्की का आटा और डालेंगे और इसे अच्छी तरह से हम तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा कबाब डो अच्छी तरह से तैयार हो गया है। आप इसे थोड़ा सा टेस्ट करके देख सकते हैं। अगर आपको नमक मिर्च कुछ भी कम लगता है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे कबाब की शेप देंगे। आप जो भी शेप बनाना चाहें बना सकते हैं। गोल बनाना चाहें तो गोल बना सकते हैं। गाइस, ये हमने सभी कबाब बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। एक पैन लेंगे, उसमें 1 बाउल ऑयल डाल देंगे। अब ऑयल को गर्म करेंगे। फ्रेंड्स, 1 मिनट हो गया है, हमारा ऑयल गर्म हो गया है। अब हम कबाब को ऑयल में डाल देंगे और कबाब को हम मीडियम फ्लेम पे तलेंगे। आप
चाहें तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। डार्क ब्राउन कलर होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। हमारे सभी कबाब बनकर तैयार हो गए हैं। एक एक करके सभी कबाब को हम किचन टॉवल पर बाहर निकाल लेंगे।